बरेली में मौसम हुआ सुहाना, तेज हवाओं के साथ धूल भरी आंधी। दोपहर में हुआ अंधेरा और बारिश। वहीं बदायूं रोड चुंगी पर धूप से बचने के लिए पुलिस के लिए लगाया हुआ टेंट आंधी में गिर गया और परसा खेड़ा पर तार टूटने के कारण सप्लाई बंद करनी पड़ी। आर आनंद की रिपोर्ट।